Your sorrow will turn into joy. After 8 years, she is walking. Look at her smiling. She is full of joy. Positioned among the breathtaking mountains of the Western Ghats. The weather here is blissful and the ambience is perfect for learning. Karunya is a hub of diverse cultures. Over 8,000 students hail from 26 different states and 7 union territories of India. Besides, Karunya also nurtures international students from across the globe for internships and projects. Karunya delivers sound knowledge and keeps her student community updated through various technical workshops, seminars, guest lectures handled by renowned academicians. Students at Karunya organize and participate in challenging events and competitions from time to time. They are compassionate, yet fierce, learning from setbacks and aspiring to be successful. The mind and spirit of the students are revived by the stunning display of their talents through the Megapli, a Christmas tradition of Karunya. Students bring out their sportsmanship through various games and sporting events. They play, they sweat, and they win several district, state, and national level tournaments. The hostels for Karunians is truly a home away from home and provides the best from food to entertainment to physical fitness with everything they need to rest and energize themselves. The food prepared here is hygienic and evenly nutritious, and the gym offers the best to burn calories and keep one fit. Every year, more than 1,000 students graduate from Karunya and leave the portals as the person they always wanted to be, with strong character and appropriate skills. This has become possible as Karunya supports her students financially by offering rupees 5 crores as scholarship. Come and join Karunya, where dreams come true. For course details and admissions, log on to karunya.edu or mail to admissions@karunya.edu or call toll-free number 1-800-425-4300. My precious brothers and sisters, I'm so happy to see you all through this program. मेरे अति प्रिय भाइयों और बहनों, इस कार्यक्रम के माध्यम से आप सभी लोगों से मिलकर मैं बहुत खुश हूँ. I welcome all of you to this program and be blessed by the Lord today. मैं इस कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत करती हूँ और प्रार्थना करती हूँ कि परमेश्वर आज इसके द्वारा आपको आशीष दे. And we need God's abundant blessings for every day. और हमें हर दिन के लिए परमेश्वर से भरपूर आशीषों की आवश्यकता है. So, I have selected one beautiful verse from the Bible. इसलिए मैंने बाइबल में से एक बहुत ही सुंदर वचन को चुना है. Turn your Bibles to Psalm chapter 2 and verse 12. अपनी बाइबलों को भजन संहिता 2 अध्याय उसके 12 वचन पर खोलें. Blessed are all those who put their complete trust upon him. यहाँ पर इस प्रकार से लिखा है, धन्य हैं वे जिनका भरोसा उस पर है. What a beautiful verse it is. ये कितना सुंदर वचन है, कितना सुंदर पद है. Just put your complete trust upon God. बस अपना पूरा भरोसा परमेश्वर पर रखें. Trusting God at all times is a true Christian life. हर समय परमेश्वर पर भरोसा रखना ही एक सच्चा मसीही जीवन कहलाता है.
When we receive everything, when we are all right, we say, I am a Christian, I have every blessing. जब हमें सब कुछ मिलता रहता है, सब कुछ सही चल रहा होता है, सब आशीषें मिली होती हैं, तो हम कहते हैं, मैं एक मसीही हूँ। But my precious brothers and sisters, when we go through troubles and tribulations, we struggle in our life. We don't think about Christ at all sometimes. परंतु मेरे भाइयों बहनों, जब हम मुश्किलों और परेशानियों में से गुजरते हैं, तो हम जीवन में संघर्ष करते हैं और बहुत बार मसीह के बारे में नहीं सोचते। So we have to think about God all the time. That will bring success in all through our lives. इसलिए हमें परमेश्वर के बारे में सोचते रहना चाहिए, जिससे हमारे जीवन भर हमें सफलता मिलती रहेगी। जब परमेश्वर हमें किसी ऐसे मार्ग पर ले चलता है जहाँ तकलीफ और दर्द है, तो यकीन रखें कि आने वाले मंजिल आपके जीवन में परिवर्तन और यीशु मसीह से और गहरा संबंध होगा। Praise the Lord. मेरा नाम जॉन्सी है, मैं भोपाल से हूँ। 2011 के पहले जब मेरे हस्बैंड ड्रिंक्स लिया करते थे या सिगरेट लिया करते थे, तो मैं एक ऐसे फैमिली बैकग्राउंड से आती हूँ जहाँ पर यह सब चीज़ कभी एनकरेज नहीं किया गया, तो मेरे लिए बहुत ही आश्चर्यजनक और बहुत ही अजीब सा लगता था उस एक माहौल में एडजस्ट करने में। तो मैं उनसे हमेशा कहती थी, ये छोड़ दो, क्योंकि हमारा शरीर परमेश्वर का मंदिर है। 30 मई 2011 को मैं बाइक चलाते हुए जा रहा था, तो मैं घर से करीब 5 किलोमीटर आगे जब गया, तो मेरा ये राइट हैंड थोड़ा सा सुन्न सा लगने लगा। तो लाइक मैं एक्सीलेटर दे नहीं पा रहा, तो मेरे सामने से अंधेरा से मुझे लगने लगा। तो मैं सोचा, चलो आज नहीं जाते हैं वापस। जब मैं घर के लिए मोड़ा और मुश्किल से 1 किलोमीटर गाड़ी चलाए होऊंगा मैं, तो एकदम मुझे अंधेरा से आया। तो मुझे इतना याद है कि मैं अपने बाइक को रोक के इंजन ऑफ किया हूँ। उसके बाद जब मेरी आँखें खुली, मे भी 15-1 मिनट के बाद, तो मेरे आजू बाजू में करीब 10-15 लोग खड़े हुए थे और मैं सड़क पर लेटा हुआ था और रोड के उस तरफ किसी ने मेरी बाइक रखी हुई थी। तो मैं उठने का थोड़ा प्रयास किया, तो मेरा सर बहुत भारी सा लगा मुझे, तो देखा हाथ में पूरा खून था मेरा। हॉस्पिटल गए तो हेड इंजरी, तो वहाँ गए, उन्होंने देखा उस वूंड को शेव किया, 6 स्टिचेस थे मेरे सर के पीछे इधर, और उन्होंने ECG लेके मुझे ICU में शिफ्ट किया। जब मेन डॉक्टर जब आकर उन्होंने जब मेरा ECG देखा, तो बोला कि दिस इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल, यू हैड एन हार्ट अटैक 2 डेज बैक, Since you had a good physique by the grace of God, the body bore that for 2 days. Today it so happened because आपका BP went down to 60/80, इसलिए आप ब्लैकआउट होकर गिर पड़े, इनको फौरन कोई कार्डियक सेंटर ले जाइए। हम लोगों ने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि वो इतने अच्छे एक एथलीट हैं कि वो कभी ऐसी एक बीमारी में उनको एक ऐसा हादसा भी हो सकता है। उसी दिन रात को मुझे कार्डियक सेंटर शिफ्ट किया, वहाँ पे उन्होंने मेरा पूरा चेकअप वगैरह किया। एनी और नेक्स्ट डे मॉर्निंग उन्होंने मेरा एंजियोप्लास्टी के जो 100% ब्लॉकेज था, एक स्टंट लगा। तब डॉक्टर ने कहा कि 48 आवर्स तक कुछ नहीं बोल सकते हैं। उस दिन मुझे लगा कि मेरा जीवता परमेश्वर कहाँ है, और मैं घुटने पे आकर मैंने दुआ की कि किसी भी हालत में, किसी भी अवस्था में तू मुझे मेरे पति को वापस कर परमेश्वर। तब मैंने जीसस कॉल्स से मैंने कॉल किया, और वहाँ के प्रेयर वॉरियर्स, उन्होंने मुझसे मेरे हस्बैंड का नाम पूछा और नाम लेकर उन्होंने प्रेयर किया। उन्होंने कहा कि सिस्टर, आपको घबराने की बात नहीं है, जीसस कॉल्स से हम लोग प्रेयर वॉरियर्स निरंतर आपके हस्बैंड के लिए प्रेयर करेंगे और वो बहुत ही जल्दी चंगाई प्राप्त करेंगे। मेरा सर्जरी के बाद जब मेरी आँखें खुली और जब मुझे लगा कि मैं जीवित हूँ, तब मुझे ऐसा लगा प्रभु यीशु ने बोला, जॉन्सी अभी भी सुधर जा, यू हैव इनिंग्स टू प्ले। तो वहाँ से मेरा विश्वास और बढ़ गया। एंड मेरे बच्चों ने, मेरे वाइफ ने, दे प्रेड अ लॉट फॉर मी, दे वर कॉन्स्टेंटली प्रेइंग फॉर मी जीसस कॉल्स में। सिंस दैट डे ऑन 2011 ना मैं सिगरेट पीता हूँ ना दारू पीता हूँ। करीब 7 ईयर्स हो गए हैं मेरे हस्बैंड ने ना ही कोई अल्कोहल ना ही कोई सिगरेट को हाथ लगाया है। ये भी एक बहुत बड़ा एक मिरेकल है। जो लोग शराब पीते हैं या सिगरेट पीते हैं और जो सोचते हैं कि मैं इसका एडिक्टेड हो गया हूँ, मैं उन लोगों से बोलना चाहता हूँ, कोई भी चीज़ असंभव नहीं है। प्रभु पे विश्वास करो
और ये सरासर बेवकूफ़ी है कि मैं क्वांटिटी या नंबर्स को कम करके फुल स्टॉप करूं। नो, नहीं तो नहीं, इट्स अ फुल स्टॉप। आज हम लोग सब परिवार बहुत खुश हैं, मेरे बच्चे बहुत खुश हैं, हम लोग आज सब परिवार प्रभु में बने हुए हैं। प्रभु यीशु का बहुत शुक्रगुजार हूँ जो मुझे इतनी अच्छी, मेरी वाइफ जो बहुत ही गॉड फियरिंग है, मेरे दोनों बच्चे जिनसे मुझे खूब सीखने को मिला कि देयर इज स्ट्रेंथ इन पावर, आई मीन दिस मिरेकल्स हैपन, प्रेयर में बहुत ताकत है। वेरी थैंकफुल टू दैट एंड अ स्पेशल थैंक्स टू जीसस कॉल्स जो इतने सारे लोगों के लिए खुदा से प्रेयर करते हैं। और मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा सभी जीसस कॉल्स मिनिस्ट्री में जो प्रेयर रिक्वेस्ट करते हैं, जब प्रभु आपको वो चीज़ दे देता है, प्लीज दोबारा कॉल करके उनको एक थैंक्स गिविंग भी बोलिएगा। यीशु बुलाता है, अभी भी खुला है, उन लोगों की सेवा के लिए तत्पर है जो टेलीफोन प्रेयर टावर पर फोन करते हैं या ईमेल भेजते हैं। टीवी प्रोग्राम और सोशल मीडिया के द्वारा ये सेवकाई निरंतर जारी है। आप हमारी सेवकाई से सबसे उत्तम और तत्पर सेवा के लिए निश्चित हो जाइए। अभी इस मुश्किल की घड़ी में आपकी सहायता और उदार भेंटों के द्वारा ही आप हमें अगणित लोगों की मदद करने के लिए योग्य बनाते हैं। आप ऑनलाइन डोनेट कर सकते हैं, अपने क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग और मोबाइल वैलेट्स का उपयोग करते हुए www.jesuscalls.org पर जाइए। गूगल प्ले स्टोर से जीसस कॉल्स मोबाइल ऐप डाउनलोड कीजिए। मोबाइल ऐप के माध्यम से आप अपनी भेंट भेज सकते हैं, UPI द्वारा भेंट भेज सकते हैं। इस तरह आप QR कोड को स्कैन करके जीसस कॉल्स को भेंट भेज सकते हैं। भारत QR इनेबल्ड मोबाइल एप्लीकेशन खोलिए, जैसे कि गूगल पे, फोन पे, पेटीएम या BHIM जैसी एप्स। इसे खोलकर पासकोड एंटर कीजिए, स्कैन और पे थ्रू QR पर क्लिक कीजिए तो एप्लीकेशन में QR स्कैनर खुल जाएगा। फिर जीसस कॉल्स के QR कोड को स्कैन कीजिए, डोनेशन अमाउंट और रिमार्क्स एंटर कीजिए और फिर पे पर क्लिक कीजिए। इस ट्रांजैक्शन को पूरा करने के लिए अपना UPI पिन एंटर कीजिए और ट्रांजैक्शन सक्सेस होने के बाद आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। ऑनलाइन ट्रांसफर करने के लिए बेनिफिशियरी नाम लिखिए, जीसस कॉल्स और अकाउंट नंबर डालिए 0090105614, बैंक ICICI बैंक लिमिटेड, नुंगंबाकम ब्रांच, चेन्नई 600034, IFS कोड ICICI 000009। जो डोनेशन सीधे बैंक को भेजे गए हैं उसका विवरण ईमेल आईडी के द्वारा हमें भेजिए admin@jesuscalls.org पर या partnercare@jesuscalls.org पर। जब आप ऐसा करेंगे तो आप आशीषों का स्रोत हो जाएंगे। आपका प्रतिफल तो प्रभु से है। My dear brothers and sisters, मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, if you read Job chapter 1 verses 10 and 11 and 12, अगर आप अय्यूब अध्याय 1 वचन 10, 11 और 12 को पढ़ते हैं, there was a noble man, a holy man called Job. अय्यूब नाम का एक बहुत ही अच्छा व्यक्ति, एक धर्मी व्यक्ति वहाँ पर था। Loved by God. परमेश्वर उससे बहुत प्यार करता था। One day he went to God. शैतान एक दिन प्रभु के सामने जाता है। And he said, because you are protecting this man and his household, he is serving you. उसने कहा कि तू इस व्यक्ति और इसके घराने की सुरक्षा करता है, इसीलिए ये तुझसे प्रेम करता है। Take away your protection. अपनी सुरक्षा को दूर कर दे। Then you will see what kind of man he is. और फिर तब तू देखेगा कि ये सच में कैसा व्यक्ति है। The Bible says. बाइबल कहती है। God said. परमेश्वर ने कहा। Satan. शैतान। In your hand. ये तेरे हाथ में है। Whatever you want to do, you can do. तुझे जो करना है तू कर ले। Don't destroy his life. लेकिन तू इसके जीवन को नाश नहीं करना। He destroyed his movable property. और उसने उसकी सारी संपत्ति को नाश कर दिया। He killed his 10 children. और उसने उसके 10 बच्चों को मार दिया। Still Job was clinging on to God. लेकिन फिर भी अय्यूब जो है ये तो परमेश्वर को थामे हुए था। Again Satan said. फिर से शैतान ने कहा। In Job chapter 2, 5 and 6. अय्यूब अध्याय 2 वचन 5 और 6 में। Lord, stretch forth your hand and touch his bone and flesh. प्रभु तू अपना हाथ बढ़ा और इसकी हड्डी और इसके मांस को तू छूले। Then he will deny you. तो फिर ये तेरा इनकार करेगा। God said you can do that. परमेश्वर ने कहा तुम ये कर सकते हो। But don't touch his life. लेकिन इसके जीवन को नहीं लेना।
Suddenly he afflicted with sore, painful boil. और अचानक उसके ऊपर बहुत ही ऐसे पीड़ादायी, दर्ददायी ऐसे फोड़े आ गए. And Job 16:14 says. और फिर अय्यूब 16:14 इस तरह से कहता है. Job cried out. अय्यूब पुकार उठा. Wounds after wounds are coming to me. जख्म के बाद में जख्म उसमें आ रहे थे. First my heart was broken. क्योंकि मेरा दिल टूट चुका है. Now my body is broken. अब मेरा शरीर भी टूट रहा है. And in Job chapter 6:2-3. और अय्यूब अध्याय 6:2-3 में. He says, if my grief and calamity could be weighed. और उसने कहा कि अगर मेरे दुख और मेरे शोक को अगर हम सच में वजन में नाप सके. It will be heavier than the sands of the sea. तो फिर ये समुंदर की रेत से भी बहुत ज्यादा भारी होगे. That is torment. ये तो सताव है. Satan is a tormentor. शैतान सताने वाला है. He wants to torment you and me. वो आपको और मुझे सताना चाहता है. But he cannot touch us until God gives him permission. लेकिन जब तक परमेश्वर उसे अनुमति न दे वो हमें छू नहीं सकता है. This is an Old Testament story. ये पुराने नियम की कहानी है. What about the New Testament? नए नियम के बारे में क्या? 1 Corinthians chapter 5 and verse 5. पहला कुरिन्थियों अध्याय 5 वचन 5 में आप देखिए. 1 Timothy chapter 1 and verse 20. पहला तीमोथी अध्याय 1 वचन 20 में. Apostle Paul says, प्रेरित पौलुस यहाँ पर कहता है, he has handed over two people into the hands of Satan. उसने दो लोगों को यहाँ पर शैतान के हाथ में सौंप दिया है, so that they may be destroyed. कि उन्हें नाश कर दिया जाए. Oh my brother and sister, ओ मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, let us have no place in our lives for the tormentor Satan to enter and torment. हमारे जीवन में कोई जगह न हो कि सताने वाला जो शैतान है वो भीतर में प्रवेश करके हमें सताने लगे, उसके लिए कोई जगह न हो. Years ago, बहुत साल पहले, a dear mother sent her son to study in another land. एक प्यारी माँ ने अपने बेटे को पढ़ने के लिए दूसरे देश में भेजा. And the day came when he was coming back home. और जब वो दिन आया कि वो वापस आ रहा था, she went to the airport. वो एयरपोर्ट पर गई. And there was a big glass door. और वहाँ पर बहुत बड़ा कांच का दरवाजा था. And through that she was watching the passengers coming in. और उसके उससे वो देख रही थी कि यहाँ पर यात्री जो है वहाँ पर भीतर जा रहे थे, आ जा रहे थे. Her son came. और उसका बेटा वहाँ पर आया. From there he waved his hand. और उसने वहीं से अपना हाथ हिलाकर दिखाया. Mommy, a few minutes more. मम्मी बस कुछ मिनट और है. I will come out. मैं बाहर आ जाऊंगा. And she also waved her hand. और उसने भी अपना हाथ हिलाकर उसे दिखाया. So happy. बहुत खुश थे. But suddenly, लेकिन अचानक, she saw the police coming from another side. और उसने देखा कि पुलिस वाले दूसरी ओर से आ रहे हैं. Taking care of his bag. और वो उसके बैग को उठा रहे हैं, जांच रहे हैं. And arresting him. और उसे बंदी बना रहे हैं. He screamed. और वो तो चीख पड़ा. मम्मी, मम्मी, save me. मुझे बचाओ. मम्मी, मम्मी, save me. मुझे बचाओ. And the mother cried from the other side. और माँ जो ये बाहर से चिल्लाने लगी. Why you are arresting my son? तुम क्यों मेरे बेटे को कैद कर रहे हो? Why you are arresting my son? तुम इसे क्यों कैद कर रहे हो? Such a nice boy. ये तो बहुत ही अच्छा बेटा है. Why? क्यों? She could not contain her sorrow. वो अपने दुख को यहाँ पर संभाल नहीं पाई. But the people on the other side could not hear her voice. लेकिन उस और के लोग इसकी आवाज नहीं सुन पा रहे थे. Because there was a big glass partition. क्योंकि इसके बीच में बहुत बड़ा कांच का पार्टीशन था, यहाँ की आवाज वहाँ नहीं जा रही थी. Why he was arrested? उसे क्यों बंदी बनाया गया? He was a good boy. वो तो एक अच्छा लड़का है. Good student. अच्छा विद्यार्थी. Got good grades in the college. उसे कॉलेज में बहुत अच्छे मार्क्स मिले हैं. Got his degrees. उसने अपनी डिग्री पूरी की. But when he was coming back, जब वो वापस आ रहा था, he was trying to smuggle some prohibited drugs in his वो अपने बैग में कुछ ड्रग्स वहाँ से लेकर आने की कोशिश कर रहा था. लिटिल ड्रग, बस थोड़ा सा ड्रग्स. लिटिल हेरोइन, बस थोड़ी सी हीरोइन. He was arrested. उसके लिए उसे कैद किया. His mother could not help him. उसकी माँ उसकी मदद नहीं कर पाई. She only screamed and cried. वो तो बस चीखते रही और रोती रही. Isaiah 59:1-2 says. यशायाह 59:1-2 कहता है. The Almighty God is screaming like that. सर्वशक्तिमान परमेश्वर तो बस इसी तरह से रो रहा है. My hand is not shortened. मेरा हाथ छोटा नहीं हुआ है. I can save you. मैं तुम्हें बचा सकता हूँ. I can save your soul. मैं तुम्हारे प्राण को बचा सकता हूँ. I can save your family. मैं तुम्हारे परिवार को बचा सकता हूँ. I can heal your sick body. तुम्हारे बीमार शरीर को चंगाई दे सकता हूँ. I can take away all kinds of losses from your business. मैं तुम्हारे व्यापार में से हर तरह के नुकसान को दूर कर सकता हूँ. I can save you from the hands of the tormentor. मैं उस सताने वाले के हाथों से तुम्हें छुड़ा सकता हूँ, बचा सकता हूँ. Unfortunately, लेकिन दुर्भाग्यवश, your own iniquities are standing between me and you. देखो तुम्हारे अपराध जो है वो तो तुम्हारे और मेरे बीच में खड़े हैं. I am not able to help you. मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता. I am not able to help you. मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता. Because of that iniquity, तुम्हारे इन अधर्मों के कारण ही, you are in the hands of the tormentor.
torment. तुम अभी सताने वालों के हाथ में पड़े हो. Until the iniquity is removed. जब तक यह धर्म दूर न किया जाए. You are not able to help you. मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता. My brother and my sister. मेरे प्यारे भाइयों और बहनों. Let us check up our hearts tonight. आज अपने दिल को हम जांच ले. We may be very pious people. शायद हम बहुत ही धार्मिक लोग हो. Going to the church every Sunday. हर रविवार को चर्च में जाते हो. Reading the Bible. बाइबल पढ़ते हो. Paying our tithes. अपना दशमांश देते हो. Oh, doing all kinds of good things. हर एक अच्छे भले काम करती हो. But probably you have some grouse against somebody in your heart. लेकिन हो सकता है कि आपके दिल में किसी के विरुद्ध में कोई कड़वाहट हो. It may be justified also. शायद हो सकता है कि आपने कहा है कि ये बात तो रखना बिल्कुल सही है. But that unforgiving spirit may be preventing God from helping you. लेकिन क्षमाहीनता की ये जो आत्मा है ये आपको रोक रही है, परमेश्वर की ओर से मदद पाने से रोकती है. Sometimes we see so many people getting healed. कई बार हम देखते हैं कि बहुत से लोग चंगाई पाते हैं. Mighty miracles happening. महान अद्भुत चमत्कार होते हैं. God calling the names of some people. परमेश्वर कुछ लोगों के नाम को पुकारता है. Mighty miracles happening. सामर्थी चमत्कार होते हैं. But you may wonder. लेकिन आप सोच रहे हो Why God is not touching me? प्रभु मुझे क्यों नहीं स्पर्श करता? Why He is not healing me? क्यों मुझे चंगाई नहीं देता? Why He is not blessing my children? क्यों मेरे बच्चों को आशीष नहीं देता? Why my business is not prospering? क्यों मेरा व्यापार संपन्न नहीं हो रहा है? Search your heart today. आज अपने दिल को आप जांच लीजिए. Search your heart today. आज अपने दिल को जांच लीजिए. God is standing by your side. परमेश्वर आपकी बगल में खड़ा है. He is crying. वो पुकार रहा है. I am not able to help him. मैं मदद नहीं कर पा रहा हूँ. Because of this unforgiving spirit. इसके अंदर क्षमाहीनता की ये जो आत्मा है इसके कारण ही. Let us search our hearts tonight. आइए आज अपने दिल को हम जांच ले. Do we have a grouse against our husband? क्या हमारे मन में हमारे पति के विरुद्ध में कड़वाहट है? Your wife. आपकी पत्नी के विरुद्ध. Your son. आपके बेटे. Your grandfather. आपके दादा के विरुद्ध. Your mother. आपके माता के विरुद्ध. Your partner in business. बिजनेस में पार्टनर जो है उनके विरुद्ध में कड़वाहट है. Your neighbor. आपके पड़ोसी के. Your pastor. आपके पास्टर. Your church people. चर्च के लोगों के विरुद्ध. Your choir member. choir member के विरुद्ध. Your colleague in the place where you work. जहां आप काम करते हैं वहां आपके सहकर्मियों के विरुद्ध में. Do you have a grouse down deep in your heart? क्या आपके दिल के गहराई में वहां पर किसी तरह से कड़वाहट है? All the prayers of all the preachers in the whole world cannot help you. पूरे संसार के जो प्रचारक हैं उनकी सारी प्रार्थनाएं आपकी मदद नहीं कर सकती हैं. Because the one who can help you is standing there crying. क्योंकि जो आपकी मदद कर सकता है वो वहां पर खड़े हुए वहां पर आपको पुकार रहा है. Tonight it is God's will that every one of you should be touched. आज रात ये परमेश्वर की इच्छा है कि आप में से हर एक को स्पर्श किया जाए. The Bible says in Matthew 18:14. मत्ती अध्याय 18 वचन 14 में बाइबल कहती है. Nobody should perish. कि कोई भी नाश ना हो. Nobody should fall into the hands of the tormentor. कोई भी उस सताने वाले के हाथ में न पड़ जाए. God loves everyone. परमेश्वर सभी से प्रेम करता है. So let us cry out tonight. इसलिए आज उसे पुकार उठे. We are going to search our heart. आज हम अपने दिल को जांचेंगे. Lord Jesus. प्रभु यीशु. Show my heart to me. आज मुझे अपना दिल दिखा. Is there an unforgiving spirit in me? क्या मेरे अंदर में क्षमाहीनता की कोई आत्मा है? Cheer up my brother. धाड़स बांधे भाइयों. Cheer up my sister. धाड़स बांधिए बहनों. Today we'll settle our records. आज हम अपने लेखे को बिल्कुल सही कर देंगे. Today we'll set right our things. आज अपनी सारी बातों को हम सही करेंगे. And we'll receive every miracle for which we have come. और हम उस हर एक चमत्कार को पाएंगे जिसके लिए हम यहाँ पर आए हैं. Don't be discouraged. आप निराश ना हो. We are going to set right things tonight. हम सारी बातों को आज बिल्कुल ठीक कर देंगे. Hallelujah. Hallelujah. हम विश्वास करते हैं कि आपने इस संदेश के द्वारा आशीषों को पाया होगा. तो आइए अब बहन स्टेला दिनकरन के साथ मिलकर प्रार्थना में शरीक होएं और परमेश्वर की आशीषों को पाएं। Our precious heavenly Father, हमारे अति प्रिय प्रेमी परमेश्वर पिताजी, What a glorious life to have a close communion with you, Father. पिता, आपके साथ घनिष्ठ संगति में चलना कितना ही उत्तम जीवन है। Even now, look into the lives of your children. इस समय अपने बच्चों के जीवन में झांके पिता. Those who are having addictions in their lives. जो अपने जीवन में बुरी लतों के शिकार हैं. Wrong doings in their lives. जीवन में गलत कार्यों में लगे हुए हैं. Lord, look to them. प्रभु उनकी ओर देखें. Have love towards them, Master. उनके प्रति अपने प्रेम को व्यक्त करें स्वामी. Lord, do a miracle in their life. उनके जीवन में अपना चमत्कार करें. You are a God of love. आप प्रेमी प्रभु हैं. Let your love flow through their lives. आपका प्रेम उनके जीवनों में बहने लगे. I cry unto thee. मैं आपको पुकारती हूँ. To give this grace to your people. कि यह अनुग्रह अपने लोगों को दे दें प्रभु. Whatever problems they are going through. जिन समस्याओं का वे सामना कर रहे हैं. Let it be gone by the power of God. परमेश्वर की शक्ति के
द्वारा ये चली जाएं। फादर, पिता, फिल योर चिल्ड्रन विद द ग्रेस ऑफ गॉड, अपने लोगों को अपने अनुग्रह से भरे, विद द प्रेशियस होली स्पिरिट, बहुमूल्य पवित्र आत्मा से, लॉर्ड फिल एवरीवन, प्रभु सबको भर दें, फिल एवरीवन राइट नाउ, इसी समय सबको भर दें, फैमिलीज आफ्टर फैमिली, परिवारों के परिवार भर जाएं, इंडिविजुअल्स आफ्टर इंडिविजुअल, प्रत्येक व्यक्ति भर जाए, फिल एवरीवन, हर किसी को भर दें प्रभु, फिल देम लॉर्ड, भर दें प्रभु, फिल देम लॉर्ड, भर दें प्रभु, फिल देम लॉर्ड, भर दें प्रभु, लेट देम रिसीव द पावर ऑफ गॉड, वे परमेश्वर की शक्ति को पा सके, पावर ऑफ गॉड, परमेश्वर की शक्ति, लेट द होली स्पिरिट टीच देम द वेज ऑफ द लॉर्ड, पवित्र आत्मा उन्हें प्रभु का मार्ग सिखाए, लेट देम हैव अ क्लोज कम्युनियन थ्रू दैट, इसके द्वारा वे घनिष्ठ संगति कर सके, थैंक यू लॉर्ड, धन्यवाद प्रभु, आई नो यू हर्ड दिस प्रेयर, मैं जानती हूँ आपने इस प्रार्थना को सुना है, यू श्योरली ब्लेस योर पीपल, आप निश्चय अपने लोगों को आशीष देंगे, थैंक यू लॉर्ड, धन्यवाद प्रभु, इन जीसस नेम वी प्रे, यीशु के नाम से मांगते हैं, आमेन, आमेन। आज के इस समय में कई लोग दुखों से पीड़ित हैं, परिस्थितियों से परेशान हैं और अपने लिए उम्मीद की एक किरण ढूंढ रहे हैं। ऐसे सभी लोगों के लिए और जो यीशु मसीह से आशीष पाना चाहते हैं, उन सभी के लिए प्रार्थना करने हेतु यीशु बुलाता है सेवकाई सदा तैयार है। अब आप हमें 24 घंटे इस नंबर पर फोन करके अपने लिए प्रार्थना करवा सकते हैं। प्रार्थना के लिए हमारा नंबर है 0444599000। इसके अलावा यीशु बुलाता है सेवकाई और इसकी अनेक आशीष योजनाओं के बारे में जानने के लिए आप हमें इस नंबर पर फोन करें। जानकारी हेतु हमारा नंबर है 0442345677। और अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट www.jesuscalls.org पर जाएं। Mrs. Sheila Cromwell Christian from Ahmedabad, along with you, precious sister, I wish your granddaughter Alvina a happy birthday. Dr. Roma, happy birthday to you too. Mrs. Sheila Cromwell Christian, Ahmedabad से आपके साथ प्यारी बहन आपकी granddaughter Alvina को जन्मदिन बहुत बहुत मुबारक हो. Dr. Roma, आपको भी जन्मदिन बहुत बहुत मुबारक हो. God bless you both according to number 625. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. गिनती 625 के अनुसार परमेश्वर आप दोनों को आशीष दे. परमेश्वर अपना चेहरा आप पर उदय करे और आप पर अनुग्रह करते चले जाएं. Father bless Cheryl and Alvina with wisdom and good health. Mrs. Sheila and Mr. Cromwell Charles, protection, good health and blessing in the family. पिता शेरिल और अल्विना को बुद्धि और ज्ञान देकर आशीषित कीजिए. मिसेस शीला और मिस्टर क्रॉमवेल को अच्छी तंदुरुस्ती देकर आशीष कीजिए. डॉक्टर किंजल क्रॉमवेल एंड क्रिस्टोफर हैव एन ओन हाउस इन जीसस नेम एंड बी ब्लेस्ड इन द फैमिली. डॉक्टर किंजल क्रॉमवेल और क्रिस्टोफर को अपना घर देकर आशीषित कीजिए. ये परिवार आशीषित हो. Dr. Roma and Dr. Ashish, blessing upon the hospital, Lord, and let them have blessing in the family. In Jesus' name, Amen. Dr. Roma and Dr. Ashish ke hospital mein aashish dijiye aur ye parivar mein aashish paaye Prabhu Yeshu ke naam mein. Amen. Prabhu aapko aashish de. God bless you. Mrs. Soha Guinea and Mr. P.K. Soren from Ranchi, Jharkhand. Happy wedding anniversary. Mrs. Soha Guinea aur Mr. P.K. Soren, Ranchi, Jharkhand se. Aapki shaadi ki saalgirah bahut bahut mubarak ho. God bless you today according to Jeremiah 30 and verse 17. God says, I'll restore you to health and heal your wounds. Jeremiah 30:17 ke anusar Parmeshwar aaj aapko aashish de. Parmeshwar kehte hain main tumhe tandurusti dunga aur tumhare zakhmon ko changai dunga. Father, bless Mrs. Soha Guinea and let the navel problem go in Jesus' name. And let the stomach and leg pain go in Jesus' name. पिता, बहन सोहा गिनी को आशीष दीजिए, नेवल की समस्या दूर हो जाए और पेट और पैर का दर्द दूर हो जाए. मिस्टर पीके सोरेन्स हिप पेन गो इन जीसस नेम. देयर बी स्पिरिचुअल ब्लेसिंग. अनु अनामिका हैव विजडम बियॉन्ड अंडरस्टैंडिंग एंड गुड हेल्थ. एंड अभिषेक हैव अ गवर्नमेंट जॉब इन जीसस नेम बी ब्लेस्ड. आमेन. मिस्टर पीके सोरेन का हिप पेन दूर हो जाए. अनु और अनामिका समझ से परे बुद्धि पाए, अच्छी तंदुरुस्ती पाए और अभिषेक को सरकारी नौकरी मिलने पाए. आप इन्हें आशीष दीजिए यीशु के नाम में. आमेन. प्रभु आपको आशीष दे. God bless you.